अफवाह खतरनाक है और ईमान लेवा हो सकती है। चंद तदबीर आपके जिस्म और ईमान की सलामती के लिए जरूरी हैं। दिन में 5 बार बाजमात नमाज की अदायगी के लिए मस्जिद में जरूर जाएं। पेशावराना और दीगर नामहरमों के साथ मेल जोल में कम से कम 10 फीट का फासला रखें। नामहरमों के साथ हाथ मिलाने, गले मिलने से गुरेज करें। अपनी आंख, मुंह और कानों के गलत इस्तेमाल से परहेज करें। बार बार कलमा तजुबा, दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार का विर्द करें। तिलावत कुरान और बाकी नेक अमाल की मिकदार बढ़ा दें। अगर आपको कोई अलावात ज़ाहिर हों, मसलन शिर्क, वसवसे और शैतानी ख्यालात, तो तौबा करते हुए जल्दी से अल्लाह की तरफ रुजू करें।